हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं वायरलेस माइक्रोफोन फॉर USB-C कनेक्टर का अनबॉक्सिंग भी करने मैंने ये खरीदा है। इसका इमेज मैं यहाँ ऊपर दे दूंगी और इसकी लिंक में मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आपको वीडियो देखने के बाद आप वहाँ से रिफर कर सकते हो। तो इसमें नाम है K9 वायरलेस माइक्रोफोन। ये मैंने अमेजोन से लिया है और ये मुझे पड़ा है आई थिंक अंडर 1000, क्योंकि ये मुझे ऑफर में मिला है। मैं आपको लिंक भेजती हूँ, पता नहीं उस टाइम पे ऑफर होंगी नहीं होंगी, पर इसके रिव्यूज और मैंने इसका यूट्यूब पे वीडियोस भी देखे, अच्छे रिव्यूज थे, इसलिए मैंने ये परचेज किया है। अभी जो आप वॉइस सुन रहे हो विदाउट माइक है, पर अब जब मैं माइक कनेक्ट कर दूंगी तो उसमें अलग डिफरेंस आ जाएगा, क्योंकि अभी एको कर रहा होगा मेरा आवाज। ये मेरी एक्चुअली फर्स्ट परचेस है, क्योंकि मैंने विदाउट माइक के ही मैं वीडियोस वॉइस रिकॉर्ड करती थी, पर उसमें मुझे प्रॉब्लम्स आ रहे थे, इसलिए फिर मैंने ये परचेज किया है। तो इसमें 2 माइक है, ये USB कनेक्टर है और ये चार्जर है। लेट्स सी हाउ इट्स वर्क।